कैसी आवाज़ आई? ये हो रहा है भैया ब्लॉग का शुरू रात के टाइम। ये और अभी रात का सीन दिखा दूँ आप सबको। ये देखो, अरे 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 गिर गया। ये है मौसी भांजी। अब ये पता नहीं इन दोनों में से कौन सी है। ये देखो खिलाड़ी, छोट मोट गैंग का लीडर। हरा दे हैं? क्या बोल गए? मिल गया? अभी आता हूँ। मेरे को लगा कीड़ा उधर नहीं है। और इधर देखो कितना बढ़िया सीन है भाई, आराम से पंखे में सो जा। तो फटाफट अभी खा लेता हूँ खाना, उसके बाद मिलता हूँ सबसे और दिखाऊंगा बाहर का भी और घर का भी आप सबको। सो भाई खाना पीना तो हो गया और अब बारी है रिमोट में चेंज करने की सेल, क्योंकि आज मैं लेके आया हूँ हरिडा से। दादी वो कहाँ है, रिमोट कहाँ है? मैं इसमें लगा देता हूँ ना सेल। अच्छा ये रहा, इसका पहले सेल निकाल दो दादी। अभी बारी आएगा, अब निकाल के देखो। ये तो खोलना है। हाँ ये देखो देखो, ये निकल गया। अब इसका सेल निकाल दो एक बारी, क्योंकि इसके सेल पता नहीं एकदम से ख़राब हो गया 3-4 दिन पहले। चल नहीं रहा है दादी, कब से नहीं रहा? 3-4 दिन से है। ये निकल गया। और अभी सेल निप्पो के छोटे वाले ये लगाता हूँ। जो ये प्लेन होता है ना यहाँ पर, हाँ। सपाट, हाँ। इसको इसमें लगाते हैं। इसमें ये तार जैसी है कि हाँ इसमें ये वाली ये लगाओ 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 लगाओ। ये ऐसे नहीं लगाना ऐसे। और रुको रुको, मेरे से भी नहीं लग रही। अरे ये, और अब ये वाली इस साइड लगाओ। ये इसमें दादी दे दी। नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं लगेगा। ये जो पूरा है ना सपाट, ये इसमें लगाना है तार वाली पे। ऐसे इसको लगाने के बाद ऐसे, अब लग गया। अब इसका बाहर का ढक्कन लगाओ। ऐसे नहीं, ऐसे रुको मैं बता रहा हूँ। ये ऐसे, ये लग गया। और अब टीवी चला के देखते हैं कि चल रही है कि नहीं है। ये अब मिला। अब इसको करो, कैसे करते हो? हाँ ये इसको ऐसे दबाते रहो इसमें। करो करो। ये आ गया। अब दिखा। अब ये रिमोट देखता हूँ चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अरे नहीं चल रहा, मुझे तो लग रहा है गिरा तो नहीं है कहीं है भाई। ऐसे तो ये बहुत ज़्यादा हीट मार रहा है क्योंकि इसके अंदर पानी गिर गया है। तो डायरेक्ट मैं बताता हूँ, देखो अब करो जो सा मैंने बताया आपको। ये वाला आगे, ये वाला पीछे करने के लिए। हाँ करो करो, दबाओ उसको, दबाओ। ये आ गया, देखो अगला आ गया। हाँ अगला अगला एक एक करके आता रहेगा, जो सा देखना हो आपको। ये आया। अब इसमें आपने फिर दोबारा से दबाया तो अगला चैनल आ गया, दूसरा। फिर ये नहीं पसंद आया, दूसरा लगाया आपने, ये आ गया, है ना। इससे हो जाएगा जैसा करना हो आपको। तो बस अब आगे आगे करके देख लो, वो जोन सा पसंद आया वो देख लो। तो मम्मी कहाँ चल लो? साफ सफाई। अच्छा मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पैकिंग अभी से शुरू करूंगी मैं, जितना होगा कपड़े सपड़े रखूंगी। मेरे भी रख दिए कपड़े? रख दिए मेरे कपड़े? अभी गीले हैं तेरे कपड़े, सूखे भी अच्छा वो थोड़ा बहुत गीले हो रहे हैं। वो बैग में गीला हो रहा अभी भी वो? हाँ अभी सूखा नहीं है, क्योंकि उस बैग में मैं ये सामान रखूँगा। मैं दो है ना पॉलीथीन यहाँ पर ही, इनको रखना है मेरे को उसके अंदर ही। और बैग तो अपना पैक हो गया। और अभी हम जा रहे हैं, कल हम जा रहे हैं भवन है में। मम्मी की मम्मी है उधर और मौसी भी। और अरे अकेला खाओ यार तुम। सो अभी दिखाता हूँ मैं आपको रियल भैंस की आँख। अरे लौंडे, वो लौंडे इधर देख। ओए देखो, इनका अभी इनका डिनर टाइम हो रहा है। और ये बकरे का भी, इसकी तो मैं ज़्यादा बनता है।
है वो, तेरी तो ते शाबाश। तो भाई अभी मैं इससे सवाल पूछता हूँ। अरे तू क्या ये शर्माने लग गई है। चल सवाल पूछता हूँ। 2 + 2 कितना होता है? जल्दी जल्दी, तभी वीडियो देखने को मिलेगी। जल्दी 2 + 2। निक्को भी थोड़ी देर में जवाब देगी। पहले मैं इससे जानना चाहता हूँ, बता कितना? 2 + 2 बता, जल्दी बता। 2 + 2 कितना होता 4 या तो है? 4। चल 4। देखिए 4 होता है। निक्को बताएगी, चल बता 2 + 2 कितना होता है? बता चल, ठीक है ऐसे ही बोल। 5 हैं? 6 1 + 1 का जवाब दे। 5 अबे 3 होता है। पहले फिर 5। अबे 2 होता बे पगलेटो। यार बहुत बढ़िया पढ़ता तेरा भाई यार। हाँ तू शर्मा ले, जवाब भी नहीं दे रही, शर्माई जा रही है। तो अभी मैं इसकी फ़ोटो लूँगा 2 + 2 की। ध्यान से देख लो इसको, मुजरिम को। ये है हमारे घर के बैक साइड का। और इधर देखो पापड़ हो रहे अरबी। अभी पूरा रात का सीन दिखा रहा हूँ आप सबको। वैसे मैं पूरा क्लियरली पूरा दिखाने वाला था रोशनी में, बट अभी क्या हुआ कि अचानक ही हमारा प्लान बन गया कि हम जा रहे हैं भवन। और ये हमारा लास्ट डे है यहाँ पर। और सीधा भवन में जाके 2-3 दिन रहेंगे। और रहने के बाद ये है क्या पीछे, 2 दिन रहने के बाद 12 या 13 तारीख को चले जाएंगे घर की तरफ। नहीं तो पहले दादी भी आ रही थी, अब दादी नहीं आ रही क्योंकि 11 तारीख को कुछ इवेंट है गांव में, तो उनको रुकना पड़ रहा है। चलो ठीक है, कह ही नहीं है दादी, नहीं तो हम कह ही रहे हैं कि हमारे साथ आ जाओ। और यहाँ देखो आपको दिखाता हूँ रात के टाइम का सीन यहाँ पर, जो आज तक किसी ने नहीं दिखाया होगा। ये हमारी कैरी है इधर की साइड। थोड़ा और ले जाता हूँ आगे, अंधेरे की साइड बनाता हूँ। ये देखो ये पत्थर यहाँ के, कैसी आवाज़ आएगी? कोई ना कोई दिक्कत है, वहाँ आवाज़ आ रही है अजीब से, पता नहीं क्यों। क्योंकि रात के टाइम में इधर आता नहीं। और ऊपर की साइड बिल्कुल कॉर्नर में घर है, और ये जो घर है बिल्कुल कोने में है, और लास्ट घर है इधर की साइड। और पास से दिखाता हूँ, जो ये छत होती है देखो कोटेड होती है इतनी सारी मिट्टी से अंदर की साइड, और बाहर से प्लेट बिल्कुल थिन लेयर। सो मुझे वो आवाज़ का समझ नहीं आया, देखना पड़ेगा। और ये भुट्टे भी हो रहे हैं इधर, ये देखो आने लग गए। ज़रा ये आवाज़ कैसी आई समझ नहीं आया, पता नहीं किस चीज़ की थी। एक बार रात के साइलेंस की आवाज़ सुनो, एक बार कैसी हो रही है। अलग ही आवाज़ बिल्कुल। और हमारे यहाँ इतना बढ़िया पता है क्या, कि आराम से यहाँ पर आप बैठ सकते हो खाना खा के, या जब भी मन करे, जैसे धूप सेक रहे हो या फिर आराम से बातचीत करने के लिए इधर बैठ जाओ। और सिर्फ हमारा ही घर है जिसके बाहर सिर्फ ये चीज़ लगा हुआ है कि आप कमर टेक सकते हो या फिर इसका सपोर्ट ले सकते हो, बाकियों में नहीं है। उधर की साइड दिखाता हूँ सबको, ये देखो। सो हमारे यहाँ का नल दिखाता हूँ आप सबको, वो आपको रात में दिखा रहा हूँ। तो आराम से जब मन करे रात में आओ, जिस टाइम भी आओ, और आराम से पानी पियो इधर। वाह यार मज़ा आ गया पी के। और पीछे जो दिख रहा है वो मेरी मौसी का घर है, बैक साइड में।
मेरी मम्मी की रियल सिस्टर जो छोटी वाली है उनका यहाँ पर, और मम्मी का ये रहा, और ये रहा जो मैं आपको बैठने का दिखा रहा था। अभी बज गए 11:07। तो भाई अभी के ब्लॉग में रखता हूँ इतना, और अब हम सो जाते हैं। और मॉर्निंग में अब उठना है हमें सुबह जल्दी, क्योंकि पैकिंग तो हमारी हो गई है, बट थोड़ी बहुत पैकिंग रह रही है हल्की फुल्की सी, तो उसे करेंगे हम सुबह सुबह, क्योंकि कपड़े बाहर सूख रहे हैं। तो बस आज का ब्लॉग इतने रखता हूँ। अगर आपको ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और आप सब भी खुश रहें। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट ब्लॉग में।